काफी कुछ हो रहा है एंड कुछ लोग पूछ रहे हैं इज एआरसी गोइंग टू डाई, क्या अनिरुद्ध रॉय चौधरी, अरे टीआरसी इज सीनियर समीर क्या यार, एबीसीडी कुछ भी बोल दो। एबीसीडी सब समझ जाएंगे। ABC is here. हाँ नहीं मतलब शो के ए टू जेड में एबीसी तो है ही, मतलब पूरा जो क्या अगर कह शो रहे? का अल्फाबेट। व्हाट वर यू सेइंग? हाँ भैया मैं ये कशिश को एक बार हाय खाली बोल दूं। हाँ तो मैं ये कह रहा था कि टीआरपी जो मतलब जो बीच में हाल फिलहाल में बात उठी और कि शो का बंद होने का, मैं बता रहा कि एवरी फॉर्म ऑफ मीडियम हैज टू साइड्स ऑफ इट। एक एंटरटेनमेंट जो उसका एंटरटेनमेंट एस्पेक्ट होता है और दूसरा होता है कमर्शियल एस्पेक्ट। दोनों में बैलेंस होना बहुत जरूरी है। और जैसे किसी भी मतलब मैं एग्जांपल ये मैंने दिया कि जैसे किसी सेल्स कंपनी में अगर एक क्वार्टर का सेल्स डाउन हो जाए तो प्रेशर बनता है कि भाई लेट्स गेट द सेल्स अप और एल्स टर्न एक्शन विल बी टेकन फॉर द कमर्शियल एस्पेक्ट। तो हर शो के साथ भी वही होता है, हमारे शो के साथ भी शायद वही मापदंड अपनाए जाएंगे। तो मैंने बस यही कहा कि आज का एपिसोड पर से आज का एपिसोड एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट होने वाला है शो में एंड रेटिंग्स आएंगी तो ऑफकोर्स शो चलने ही वाला है। तो पीपल शुड वॉच इट ऑन टेलीविजन एट 8:30। हाँ, और पकड़ के पड़ोसियों को भी दिखाइए, अपने नेबर्स को, मोहल्ले वालों को। उनको 10-10 रुपए देने हो या जो भी, अगर ऐसे ही हो जाता है तो उनको भी बोलिए कि देखें। और आप लोग चाहते हैं कि शो रहे, हम भी चाहते हैं कि शो रहे। वी ऑल आर ऑल्सो वेरी कनेक्टेड टू यू एंड वी वांट द शो टू रन मोर। बट टोटली। वो सब कॉमर्शियल एक्सपेक्ट्स जो होते हैं वो तो होते ही हैं। तो हम चाहेंगे कि जैसे आप लोग देख रहे हैं, वो चीज हमारी टीआरपी पे भी इफेक्ट हो, तो मतलब शायद और लोग देखें, कुछ और ऑडियंस बढ़ेगी तो शायद और बेहतर होंगी चीजें। टोटली। और आई फील अभी काफी कुछ मतलब देयर इज क्वाइट अ लॉट ऑन द प्लेटर कि और टू लोग आए एक्सप्लोर, मतलब। हाँ बहुत कुछ राइट। है अभी करने को, बाकी अभी है। बहुत कुछ एंड करने को। नए नए कैरेक्टर्स की एंट्री हो रही है। बटुक रॉय चौधरी की एंट्री हुई है एंड हाँ, बटुक रॉय चौधरी तो यार अभी एक्सप्लोर ही नहीं हुआ, अभी तो मतलब पैदा ही हुआ है वो, नया नया। बस तो सभी से विनम्र निवेदन है एज इन तो हम भी आई नहीं अर्ज यू ऑल टू चाहते कि वॉच द भ्रूण एपिसोड हत्या हो, कंप्लीटली। है ना? हम भी नहीं चाहते कि भ्रूण भ्रूण हत्या। हत्या। हाँ तो आप लोग लग के चिपक के देखते रहे शो, बेसिक हाँ। तो चीज ये बस है। बेसिकली ये है कि जो जो शो ऑफ है जाने वाला है, वो संकट हमेशा रहता है जब से शो शुरू होता है। जैसे जब से इंसान पैदा उसके मरने तक मरने का डर बना रहता है, वैसे जब से शो शुरू होता है उसके खत्म होने तक खत्म होने का डर बना रहता है। तो हर शो में है। बाकी हमारे शो प्लीज वॉच इट ऑन टेलीविजन। आज का एपिसोड पर से मैं मतलब जो लाइव जाने का आज बहुत मेजर तरीका मेजर रीजन ये है कि आज अनिरुद्ध और बोनिता के जीवन में और पूरे बैरिस्टर बाबू के उसमें बहुत बड़ा ट्विस्ट आने वाला है। और रही बात अनिरुद्ध रॉय चौधरी के मरने ना मरने की, गिव द स्टोरी टेलर सम टाइम। यही हाँ, विनम्र मेरा कहानी दो। विनम्र अब निवेदन था। कहानी तो दिखानी पड़ेगी ना उनको, तो कहानियां तो हाँ बननी पड़ेंगी कुछ ना कुछ। और आप जिन धीरे धीरे। कैरेक्टर्स को प्यार करते हैं वो तो रहते ही है ना हमेशा, फाइनली। तो राइट। आप ऐसा मत सोचिए और देखते रहिए शो, बेसिकली। आंचल, तुम भी कुछ कह दो अब, जो भी होगा देखा जाएगा। नहीं नहीं, एक्चुअली मैं कमेंट्स रीड कर अरे, पल्लवी ऑल्सो